और मैं सीरम कप के माध्यम से बच्चों की हत्या कर रही हूँ। पूतना बन के प्रदेश में क्या कर रही हो? कहाँ गई थी पूतना बन के? मैं भाजपा सरकार की पूतना सरकार हूँ। मैं पूतना हूँ। मैं बच्चों को मारती हूँ। मैं चूहा बनकर बच्चों को खाती हूँ। मैं हॉस्टलों में जाकर बच्चों को मारती हूँ। क्यों जा रही है हॉस्टल के अंदर? क्यों जा रही हो? जहर में क्यों? कब सिरप के अंदर जहर पिला रही हो? मैं भाजपा की सरकार हूँ। मैं कप सीरम के माध्यम से हमेशा बच्चों को मारती हूँ। मैं पूतना हूँ, पूतना। मैं मध्य प्रदेश की सरकार